कौन है आपके? मामू। आपके? तुम्हारे भाई। तो ये जो पैर जा रहा है तुम्हारा, कब से जा रहा है ये 3 साल हो गए। 3 साल। डॉक्टरों ने सर्वाइकल कायम कर दिया। सर्वाइकल और यहाँ L4 L5। L4 5 डॉक्टर ये ऑपरेशन करा लो। अच्छा, ऑपरेशन में कोई जिम्मेदारी ले लेते? कोई जिम्मेदारी। देखिए मेरी बात सुनो, यहाँ ना तो कोई ऑपरेशन है, ना कोई चीड़ फाड़ है, ना कुछ है, ना कोई इन्फेक्शन। जैसे मान के चलो कोई इंजेक्शन दे देती है तो आप इन्फेक्शन आ जाएगा बॉडी में, या कोई कुछ दे देंगे इन्फेक्शन आ जाएगा। यहाँ तो सिर्फ एक एक्सरसाइज है, उसमें ये ठीक है। हाँ, अल्लाह करम से हर हाल में ऊपर वाला ठीक करेगा हर हाल। ठीक है इंशाल्लाह। कहाँ से आप? शाहगंज डिस्ट्रिक्ट जौनपुर। फिर फ्री चुना फ्री। है